एक बुजुर्ग से किसी ने पूछा, कैसे मालूम होगा कि अल्लाह राजी है या नाराज है? तो उन्होंने कहा, अल्लाह जब किसी से नाराज होता है तो रिस्क बंद नहीं करता, यानी कि जब अल्लाह नाराज भी हो फिर भी इंसान खाता पीता रहता है, लेकिन अल्लाह सजदों की तौफीक छीन लेता है। और जब एक नमाज पढ़ने के बाद दूसरी नमाज भी मिल जाए तो समझो अल्लाह राजी है। ये एक बहुत अहम बात है समझने वाली। हम अब अपनी ज़िंदगी की रूटीन देखें। अल्लाह हम सबको अमल करने की तौफीक